देखो दोस्तों, सर्दियों का समय आ गया है और मौसम ने भी असर दिखाना काफ़ी शुरू कर चुका है। ऐसे में पशुओं का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूध की मात्रा बरकरार रखने के लिए हर दिन 250 ग्राम गुड़ देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और सरसों का खल दें जिससे कि उसको प्रोटीन मिले और शरीर में गर्मी बनी रहे। विदेशी गायों में थैलेना रोग बहुत ज़्यादा बढ़ता है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा दूध भी देती हैं और ये सुकुमार टाइप की भी होती हैं। अधिकांश गाँव में देखने को मिला है कि ब्याने के 10 से 15 दिन के बाद ही इनमें थनैला रोग हो ही जाता है। इससे बचने के लिए दूध निकालने के बाद बिटाडीन कॉटन में भिगोकर थनों पर टिप करें और सफाई का बिल्कुल ख्याल रखें।